नमस्कार किसान भाइयों, देसी मुर्गी पालन में आज हमारा सबसे फेवरेट टॉपिक फ्री रेंज पोल्ट्री फार्मिंग, जो कि मेरा भी फेवरेट टॉपिक है और बहुत सारे हमारे किसान भाई जो हमारे चैनल से जुड़े हुए हैं उनका भी बहुत ही पसंदीदा टॉपिक फ्री रेंज पोल्ट्री फार्मिंग है। तो इसके बारे में हम डिटेल में आज बातचीत करेंगे। हमने जो ये वीडियो बनाया है हमारे फार्म पर ही बनाया है और हम प्रयत्न कर रहे हैं कि हमारे पास जो देसी मुर्गियां हैं उनको फ्री रेंज में छोड़ा जाए, उनका फीड का कॉस्ट कम किया जाए, उसी तरह उनकी हेल्थ जो है वो इम्प्रूव की जाए। और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो हमें चिकन से टेस्ट मिलने वाला है और इन मुर्गियों से जो अंडे मिलने वाले हैं उनका टेस्ट कैसे बढ़िया हो, बेहतर हो, इसके बारे में हम कंटिन्यूसली काम करते हैं और किसान भाइयों को भी यह अच्छी बातें जो है हम बताने की कोशिश करते हैं। फ्री रेंज पोल्ट्री फार्मिंग जो है किसान भाइयों को अगर करना है तो हमारे फार्म के साथ जुड़ा हुआ खुला एरिया जो है हमें वह पहले डेवलप कर लेना ज़रूरी है। बहुत सारे किसान भाइयों के पास शेड तो अच्छे बने हुए हैं, लेकिन शेड के बाहर का जो फ्री रेंज एरिया है वह अभी भी बहुत सारे किसान भाइयों ने बनाया नहीं है। तो आप अभी उस काम में लग जाइए। इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो है तो आपको कंपाउंड बनाना ज़रूरी रहता है। तो बहुत सारे किसान भाइयों ने हमें पूछा था कि कंपाउंड के लिए कौन सी जाली लगती है, कितनी गेज की लगती है, कितना कॉस्टिंग आता है, तो ये भी ज़रूरी रहता है। तो मोटे तौर पे देखा जाए तो मार्केट में चिकन जाली नाम से जो जाली मिलती है वह ले लीजिए। तकरीबन 1 इंच का जो है इसका स्पेस रहता है यह जाली का। चेन लिंक्स टाइप की यह जाली रहती है और इसका खर्च अगर देखा जाए तो 1 फीट का खर्च जाली जिस मटेरियल से बनी हुई है उस हिसाब से इसका खर्च रहता है। तो मैंने मार्केट में देखा कि यह जालियाँ तकरीबन 50 रुपये रनिंग फुट से अवेलेबल है, यानी 5 फुट हाइट और 1 फुट चौड़ाई। इस तरह से आप नाप लेते हैं तो 50 रुपये से लेके 100 रुपये तक इसकी कॉस्टिंग आती है। 100 रुपये में आपको गैलोनाइज टाइप की जाली मिलेगी जिसको करोजन नहीं आता, जो जल्दी ख़राब नहीं होती। कम से कम 10 साल तक आपके फार्म पे यह जाली चल सकती है। तो पहले तो हमें यह कंपाउंड, हमारा जो फ्री रेंज एरिया है उसको फेंसिंग कर लेना बहुत ही ज़रूरी रहता है। तो यह फेंसिंग के बारे में आप सोचें। और जिन किसान भाइयों को फेंसिंग में जाली नहीं लगानी है वह किसान भाई अपने फार्म पर या अपने आसपास जो कांटों वाले झाड़ रहते हैं जिसमें बबूल का पेड़ है, बेर का पेड़ है, तो इनकी जो टहनियाँ होती है वह तोड़कर भी हम फेंसिंग बना सकते हैं। बहुत सारे किसानों के पास लकड़ी अवेलेबल है जिसमें खास करके बाम्बू रहता है, तो इसका भी फेंसिंग बहुत ही अच्छा रहता है जो कि तकरीबन 2-3 साल तक टिकता है। हमारे तो काफ़ी किसानों ने हमारे खेत में बहुत सारा जो मटेरियल निकलता है हार्वेस्टिंग के बाद, जिसमें तुअर आता है, कपास आती है, उसकी भी फेंसिंग बनाई हुई है जो अच्छे से 2-3 साल तक चलती है। तो सबसे पहले फ्री रेंज के लिए जो मुद्दा आता है वह हमने चर्चा की कि फेंसिंग बना लेना ज़रूरी है। उसके बाद हमें कुछ किसानों ने वीडियो भी भेजे थे फ्री रेंज फार्मिंग के। उन्होंने जो जाली लगाई है, फेंसिंग लगाई है, लेकिन फ्री रेंज जो एरिया रखा हुआ है जिसमें ग्रीन मटेरियल, ड्राई मटेरियल, हमारे खेती में जो वेस्ट निकलता है वह डालना बहुत ज़रूरी रहता है, जो कि किसान भाई अभी भी नहीं डाल रहे। तो फ्री रेंज में हमारे खाली अगर मट्टी रहती है या इसमें ऑर्गेनिक मैटर, ग्रीन मैटर, ड्राई मैटर नहीं रहता है, वेस्ट नहीं रहता है, तो इसका कोई मतलब नहीं है फ्री रेंज फार्मिंग करने का। फ्री रेंज फार्मिंग हम करते ही इसलिए है कि हमारे मुर्गियों का जो फीडिंग कॉस्ट है वह कम हो सके, और वह फीडिंग कॉस्ट अगर हमें कम करना है तो हमारे फ्री रेंज में मैक्सिमम वेस्ट होना ज़रूरी है। क्योंकि आपको पता होगा कि जितना वेस्ट हम डालेंगे उसमें अगर और थोड़ा मॉइस्चर भी हम कर देते हैं तो इसमें बहुत सारे आपको कीड़े जो है अट्रैक्ट होते उसके ऊपर दिखाई देंगे। और यह सबसे अच्छा एनिमल प्रोटीन जो है हमारी मुर्गियों को मिलता है। और आपको पता होगा कि जो रेडीमेड फीड दे रहे हैं उसके हिसाब से जो कीड़े हमारी देसी मुर्गियाँ फ्री रेंज में खाती है उसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू बहुत ही अच्छी इनको मिलती है। और नेचुरल फीड होने की वजह से ग्रोथ फैक्टर जो है यह भी बहुत अच्छा हमारी मुर्गियों में डेवलप होता दिखाई देता है। ग्रोथ बहुत अच्छी
देसी मुर्गियों की होती है। और इसी के साथ अगर देसी मुर्गियां हमारी अंडे के ऊपर है, अंडा देने वाली है, लेइंग में है, तो आप देखेंगे कि अंडा देने का परसेंटेज है वो भी बढ़ता हुआ आपको दिखाई देगा। उसी तरह अंडे का टेस्ट जो है फ्री रेंज में वह काफ़ी सुधरता है। और जो हमारे कस्टमर है वो इसी बात से खुश रहते हैं कि जो फ्री रेंज की मुर्गियां हम ले रहे हैं तो उसका चिकन टेस्ट भी इस मुर्गियों को चिकन से जो मिलता है वह भी बेहतरीन रहता है। और उसी तरह हमारे कस्टमर अगर अंडा परचेस कर रहे हैं तो अंडे का टेस्ट भी बहुत ही बेहतरीन पाया जाता है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात है कि मार्केट, ये भी बहुत ज़रूरी रहता है कि बहुत बार मार्केट में मुर्गियों को रेट हमें बहुत बार चिकन के लिए नहीं मिलता है, अंडे के लिए भी नहीं मिलता है। तो ऐसे समय में ज़्यादा समय तक हम हमारी बैच जो है हमारे फार्म पर होल्ड करके रख सकते हैं, ताकि हमको जब अच्छा रेट मिले तो उस समय हम उनका सेल अच्छे दाम में कर सकते हैं। तो फ्री रेंज जो है मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के लिए भी बहुत लाभदायी है, क्योंकि हमने देखा है कि अभी भी कोरोना वायरस के बारे में बहुत सारी बात चल रही थी, चिकन के रेट भी अच्छे नहीं मिल रहे थे फार्मर को। तो ऐसे समय में हमारी बैच हम होल्ड करके रख सकते हैं और फ्री रेंज में होने के कारण फीडिंग कॉस्ट कम आती है। तो यह फ़ायदा भी हमें मार्केटिंग में फ्री रेंज द्वारा होता है। दूसरी बात देखी जाए तो पोल्ट्री के डिसीज़ देखते हैं हम, क्योंकि जितने ज़्यादा बर्ड्स हमारे शेड में होंगे उतना डिसीज़ आने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि आपको पता है वेंटिलेशन अगर प्रॉपर नहीं है शेड में तो डिसीज़ के चांसेस बने रहते हैं। तो ऐसे समय में अगर हम हमारा बैच फ्री रेंज में छोड़ते हैं तो उन्हें एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है और जो डिसीज़ रेजिस्टेंस है वह भी काफ़ी बढ़ने में मदद होती है, क्योंकि हमारी मुर्गियां जो है तो एटमॉस्फेयर के हिसाब से फ्री रेंज में गर्मी हो या ठंडी हो उसमें एडजस्ट करने का उनका जो नेचर है वह बढ़ता है। तो डिसीज़ रेजिस्टेंस बढ़ता है और बीमारियां आने की वजह से जो नुकसान हमारे फार्म पे होने वाला है वह भी कम करने में हमें मदद मिलती है। हमने देखा है कि हमारे चैनल से जुड़े बहुत सारे किसान हैं, जिसमें मध्य प्रदेश से सूर्यवीर है, महाराष्ट्र से दीपक भाई है, जो अच्छी फ्री रेंज फार्मिंग कर रहे हैं। और सबसे ख़ास बात मुझे जो देखने मिली फ्री रेंज में तो वह है मार्केटिंग, क्योंकि हम देख रहे कि इन दोनों ने फ्री रेंज में जो मुर्गियां रखी है तो रिटेल में ये तकरीबन 500 तक एक बर्ड सेल करते हैं और एक का भी सेल देखा जाए तो 20 रुपीज़ में एक देसी मुर्गी का अंडा इन्होंने बेचना शुरू किया है। रेट बहुत बार कम ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन हमने देखा है कि मार्केट से कम दुगना रेट चिकन और अंडे के लिए फ्री रेंज में मिलता है। तो इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए आप फ्री रेंज फार्मिंग आप खुद का भी फेवरेट बनाएं और हमारे जो कंज्यूमर है, कस्टमर है, इनको एक अच्छे क्वालिटी का चिकन और अंडा देने का प्रयास करें। इन सभी बातों को मुझे लगता है किसान भाई अच्छे से जान लेंगे और अपना जो शेड है उसके साथ फ्री रेंज फार्मिंग शुरू करने का सोचेंगे। तो आज के वीडियो के लिए इतना मुझे लगता है काफ़ी है। इसके ऊपर हम बार बार चर्चा करते रहेंगे। आप अपने सुझाव भी हमें हमारे चैनल पर भेज सकते हैं। आपके कुछ क्वेश्चन होंगे तो वह भी आप बेझिझक हमें पूछिए, ताकि हम चर्चा करते रहे। इसका फ़ायदा बाकी किसानों को भी होता है। तो आज के लिए हम यहीं पे रुकते हैं। धन्यवाद।